क्या हो गया सर आपको? मेरे यहाँ थोड़ा सा लोअर बैक में स्पाइनल कॉर्ड की जो टेल होती है वहाँ पे बहुत ज़्यादा पेन रहता है और साइड में इधर भी दर्द है जी जी। और आपका नेक में भी पेन रहता है और कभी कभार क्या होता है ज़्यादा मतलब वर्कआउट कर लेने से या दिन भर काम कर लेने से ये जो एक पसली है यहाँ पे भी हल्का सा छोटा सा दर्द होता है, अक्सर होता है। कब से हो रहा है ये सारी चीज़ें? ये अराउंड 1.5 साल 2 साल से हो रहा है। सर 1.5 साल में इसको कुछ नहीं, कोई किसी भी तरीके का कोई ट्रीटमेंट मैंने नहीं हमारे लिया। पास कैसे आया जी? मैंने भाई यूट्यूब पे मैंने देखा और फिर एक पर खड़े हो जाइए। आपके थोड़ा टी शर्ट ऊपर कर सकते हैं? जी थोड़ा सा इसको उतारिए। अभी जो हम देख रहे हैं सर का लोअर बैक में बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है। ये स्पाइनल जो पैरास्पाइनल मसल्स है उसमें टाइटनेस बहुत ज़्यादा है। जो लंबर एरिया है उसमें इंक्रीज लॉर्डोसिस है, थोरेसिक एरिया ऐसे बढ़ा हुआ है, थोरेसिक का कर्वेचर बढ़ा हुआ है और लंबर एरिया का जो लंबर लॉर्डोसिस है वो काफ़ी बढ़ा हुआ है। लोअर बैक में बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है और यही ये बता दे रहे हैं कि इनको यहाँ पे पेन है। सर का भी हम कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे और उसके बाद में सर का फीडबैक लेंगे कि कैसा अभी सर करना है। ठीक है, एकदम रिलैक्स लेटना है। सर का मैं C2 C3 पहले मोबिलाइज कर रहा हूँ, मैनिपुलेट कर रहा हूँ, देन आई विल गो डाउन। जस्ट रिलैक्स, रिलैक्स, टेक ए डीप ब्रीथ। छोड़िएगा, छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड, रिलैक्स। मिडिल और लोअर सर्वाइकल का मैनिपुलेशन कर रहे हैं। जस्ट रिलैक्स, आपको कुछ भी नहीं करना है। टेक ए डीप ब्रीथ, लंबी सांस, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, रिलैक्स। ढीला छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िएगा, यस, रिलैक्स, रिलैक्स। आराम से लेटना है, आपको कुछ भी नहीं करना है। जस्ट रिलैक्स। अभी हम सर्वाइकोथोरेसिक जंक्शन का मैनिपुलेशन कर रहे हैं। यहाँ पे सर का काफ़ी ज़्यादा स्टिफनेस है। जस्ट रिलैक्स, टेक ए डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, यस, रिलैक्स, बहुत बढ़िया। जैसा कि इसमें काइफोटिक पोस्चर लग रहा है और लंबर का लॉर्डोसिस काफ़ी बड़ा हुआ है, तो इनका ये जो पैरास्पाइनल मसल्स है इसमें स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है। थोरेसिक एरिया में मुझे सबसे ज़्यादा अभी दिक्कत लग रही है। इस स्टिफनेस की वजह से लंबर एरिया में प्रॉब्लम आ रही है। जस्ट रिलैक्स, आपको कुछ भी नहीं करना है। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, हाँ, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड, रिलैक्स, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। फिर से एक लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, यस, यस, रिलैक्स। करवट लेके उठिएगा, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। मैं आपका एक असेसमेंट कर रहा हूँ। आई एम जस्ट गोइंग टू चेक द लेग लेंथ डिस्क्रिपेंसी एंड आफ्टर दैट आई विल मैनिपुलेट। उसके बाद देखता हूँ। आपको एकदम लूज रखना है, यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग, जस्ट रिलैक्स। अभी जैसा कि हम देख रहे हैं इनके लेफ्ट लेग में काफ़ी ज़्यादा शॉर्टनिंग हो रखी है, बहुत अच्छी खासी शॉर्टनिंग हो रखी है। उसको कंफर्म करने के लिए हम देखते हैं। ये अभी PI इलियम हमारा कंफर्म हो गया। लेफ्ट लेग में काफ़ी ज़्यादा शॉर्टनिंग है। आई एम गोइंग टू डू द मैनेजमेंट ऑफ PI लेफ्ट लेग। इस पैर को सुन मोड़िएगा, आराम से लेटना है, आपको कुछ भी नहीं करना है। जस्ट रिलैक्स। ऊपर वाला ऊपर वाले पैर को मोड़ेंगे, नीचे आराम से लेटना है। जस्ट रिलैक्स। हाँ, रोहित सर, यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग। ये बेंड मत करो। ठीक है, डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, गुड, रिलैक्स। ये पैर बाहर, इसको मोड़िए। PI इलियम का मैनेजमेंट कर दिया। अभी इनका लोअर जो स्पाइन है L4 L5 और L5 S1 उनके बीच का गैप बढ़ाने के लिए हम काम कर रहे हैं। आपको कुछ भी नहीं करना है। टेक ए डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, रिलैक्स।
करवट लेकर के उठिए, वॉक करके देखिए, बता दीजिएगा किस एरिया में पेन हो रहा है। अभी सर का हमने एडजस्टमेंट किया, उसके बाद सर का फीडबैक ले रहे हैं, बताइए सर। ये जो आपका लोअर बैक है, ये लेफ्ट साइड में पेन बहुत है अभी भी। यहाँ पे अभी पेन है। ओवरऑल कितना परसेंट बेटर लग रहा है अभी? बेटर लग रहा है, गर्दन तो एकदम सही लग रहा है। परसेंटेज में सर 60 to 70%। 60 to 70% सर को बेटर लग रहा है। जो अभी ये बता रहे हैं पैरास्पाइनल मसल में स्पाज्म बहुत ज़्यादा है, उसका पेन ये बता रहे हैं, और उसके लिए अभी मैं डायनेमिक कपिंग कर रहा हूँ और होप कर रहा हूँ कि वो जो 70% बता रहे हैं वो और बेटर बताएंगे। अभी सर का हम डायनेमिक कपिंग कर रहे हैं। आपको प्रेशर फील हो रहा है? ठीक है इतना? मैंने ऑलरेडी सर को एक्सप्लेन किया है, दोबारा मैं बता देता हूँ। डायनेमिक कपिंग करने के बाद में ये पूरा रेड हो जाएगी पीठ, थोड़ा सा इसमें से हीट निकलेगा। अभी आपको 2 घंटे तक नहाना नहीं है, ठीक है? हीट लग रहा है, कुछ गरम गरम सा लग रहा है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है इधर। और ये अच्छा, ये यहाँ पे अभी हम देख रहे हैं स्पाज्म बहुत ज़्यादा है, डॉट्स आ रहे हैं, ये स्पाज्म है और बहुत अच्छा खासा स्पाज्म है। इधर ये पूरा स्पाज्म हो रखा है। आई एम वर्किंग ऑन इट और होप करता हूँ कि यू विल गेट मच रिलीफ आफ्टर द डायनेमिक कपिंग। अभी हमने सर का कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट किया और कपिंग करी है, डायनेमिक कपिंग। 1.5 साल पुराना इन्होंने दर्द बताया था मेरे को, मुश्किल से 7-8 मिनट लगे ट्रीटमेंट करने में। विदाउट मेडिसिन, विदाउट इंजेक्शन, विदाउट स्टेरॉइड हमने काम किया और कोई मशीन भी नहीं लगाई है। सर का एक हम ट्रू फीडबैक लेना चाहते हैं। सर आप अपना फीडबैक बताइए। अभी तो पहले से बहुत ही ज़्यादा रिलीफ हो रहा है मुझे। वही जो 10 मिनट पहले हमारी बात हो रही थी और रिगार्डिंग दिस अभी मैं जो फील कर रहा हूँ, वाकई थोड़ा जोर से बोलिए। वाकई बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, मतलब। और इवन जो लोअर बैक की मसल्स है वो एकदम लूज हो गई। जी जी। और बहुत वाकई टाइट लग रही थी मुझे। डायनेमिक कपिंग के बाद तो एकदम ही मतलब फील गुड। विदाउट मेडिसिन आप क्या कहेंगे सर, कैसा लगा? बेटर है ये। कितने परसेंट बेटर अभी लग रहा है? ये अभी 80 to 90% 80 to बेटर 90। है। अच्छा, एक परमिशन चाहिए सर आपकी, क्या ये वीडियो हम दूसरे पेशेंट को दिखाने के लिए यूज़ कर Yes, सकते yes, हैं? yes, yes, you can. सोशल मीडिया पे यूज़ कर सकते हैं? Yes, yes, you can थैंक यू use. सर, थैंक्स फॉर योर